अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू योर ओन यूट्यूब चैनल देसी होम ओनर। जैसा मैंने आपको कल की वीडियो में बताया था कि मेरा फ़ोन ख़राब हो गया तो मुझे नया फ़ोन लेना पड़ेगा। बट आज सुबह मैंने सोचा कि कोशिश करते हैं कि अगर यही फ़ोन ठीक हो सके तो इसी को ठीक करवा लें, और फिर अगर जो उससे पैसे बच जाएंगे उनसे हो सकता है मैं और इक्विपमेंट ख़रीद सकूं फॉर माय चैनल। तो एक जगह जहां मैंने अपॉइंटमेंट ली है फ़ोन ठीक करवाने के लिए वो है स्पार्क्स में। तो चलते हैं स्पार्क्स, जगह का नाम है यू ब्रेक IFX, और जिस जगह मुझे अपॉइंटमेंट लिया है वो यही है मैकैरन। 29 मिनट्स की ड्राइव है। होपफुली वो मेरा फ़ोन ठीक कर सके। तो आपसे मिलते हैं स्पार्क्स में। तो जी मैं पहुंच गया हूँ स्पार्क्स में यू ब्रेक IFX पे। चल के देखते हैं कि ये फ़ोन ठीक हो सकता है या फिर नया फ़ोन लेना पड़ेगा। तो जी फ़ोन हो गया रिपेयर। इट कॉस्टेड मी क्लोज टू $400, बट स्टिल तकरीबन $1000 फिर भी बच गए हैं अगर मैं नया फ़ोन लेने जाता तो। पिछले 2-3 घंटे में जब मेरा फ़ोन मेरे पास नहीं था, आई जस्ट रियलाइज के हाउ मच आई रिलाई ऑन माई फ़ोन। I tried to go to a store called Best Buy. मुझे उसका पता नहीं था कि वो कहाँ पे है, तो मैं लोगों से पूछ के वहाँ जाने की कोशिश की, but I could not reach Best Buy. तो अभी मैंने दोबारा यहाँ पे रिपेयर स्टोर पे टेक्नीशियन से पूछा है कि बेस्ट बाय किधर है। तो आई एम गोइंग टू ट्राई टू गो देयर विदाउट लुकिंग एट द मैप्स। सो लेट्स सी इफ आई कैन रीच देयर और नॉट। तो मैं पहुंच गया हूँ बेस्ट बाय। यहाँ से बेसिकली तो मैंने स्क्रीन प्रोटेक्टर लेना है, बट उसके अलावा मैं कुछ कैमरास भी देखना चाह रहा हूँ अपने चैनल के। तो जी स्क्रीन प्रोटेक्टर तो मैंने ले लिया है। वापस जाऊँगा अब होटल। फर्नली में डिनर करूँगा और कोशिश करूँगा कि नेविगेशन यूज़ ना करनी पड़े, because I am trying to get to places without using navigation, because today I felt that I am extra dependent on my phone. So I want to change some things here. तो वापस पहुंच गया हूँ मैं फर्नली विदाउट यूजिंग नेविगेशन। ऊपर जाके फ्रेश होता हूँ और उसके बाद आई एक्चुअली गॉट अ कॉल फ्रॉम क्रिस्टी, और शी वॉज ईटिंग एट फैलन विच इज़ अ सिटी प्रॉब्ली लाइक 30 माइल्स फ्राम हेयर। तो वो तो डिनर कर चुकी है, बट मैंने सोचा कि मैं भी आज फैलन जाके ही डिनर करता हूँ। तो फ्रेश होके फिर फैलन के लिए निकलते हैं। तो चलें चलते हैं फैलन। ज़्यादा शहर तो आपको नहीं दिखा पाऊँगा क्योंकि रात हो गई है, बट अगेन आई विल ट्राई टू गो विदाउट यूजिंग नेविगेशन। सो गुड लक टू मी। जी फैलन के शायद मैं करीब पहुंच गया हूं या नहीं पहुंचा हूं ये तो पता नहीं, मगर गाड़ी ने इंडिकेशन देनी शुरू कर दी है फ्यूल लो होने की। वो मैंने देखा ही नहीं कि फ्यूल जो है वो ऑलमोस्ट ख़त्म हो रहा है गाड़ी में। होपफुली मैं पहुंच जाऊंगा गैस स्टेशन तक बिफोर द फ्यूल एंड्स। थैंकफुली मैं पहुंच गया हूँ गैस स्टेशन पे फ्यूल ख़त्म होने से पहले। यहाँ पे मोस्टली आपको सेल्फ सर्विस ही होती है। इनफैक्ट एक की स्टेट में मैंने देखा था जहाँ पे फुल सर्विस थी गैस स्टेशन पे, और वो न्यू जर्सी में था। ट्रांजैक्शन नॉट अलाउड। तो थैंकफुली गैस मैंने भर ली है और अब चलते हैं आगे फैलन। तो फैलन में पहुंच गया हूँ JD स्लिंगर्स पे, और यहाँ करूँगा आज डिनर। आपको दिखाता हूँ डिनर में क्या है। दिस इज़ द फर्स्ट टाइम आई कम हियर, सो इट विल बी अ न्यू एक्सपीरियंस। तो अब मैं आ गया हूँ डिपो पे, विच इज़ अ कैसीनो प्लस अ रेस्टोरेंट। तो देखते हैं यहाँ पे क्या है खाने में। जी मैंने ऑर्डर किया है प्राइम रिब विद सैलड और ड्रेसिंग 1000 आइलैंड है। अभी
प्राइम रिब आने में टाइम है, उतनी देर सैलड खाता हूँ। तो जी प्राइम रिब आ गया और आई आस्क्ड हिम टू कुक इट रेयर मीडियम। देखते हैं कि कितना मज़े का है। तो जी डिनर मैंने कर लिया है डिपो पे और सैलड तो ठीक था, बट जिस तरह का स्टेक आज मैंने खाया है मुझे लगता है मुझे दोबारा से वेजिटेरियन बन जाना पड़ेगा। इट वॉज़ अ हॉरेबल एक्सपीरियंस। मीट क्वालिटी स्टेक की बहुत बुरी थी। नॉट वन ऑफ दोज पिकी ईटर्स, बट आई हैड टू सेंड इट बैक टू बी कुक्ड अगेन, बट इवन देन द क्वालिटी वॉज रियली रियली पुअर। तो अभी मैं जाऊंगा वापस फर्नली और वहाँ जाके वीडियो अपलोड करते हैं। तो जी आज का दिन अगर मैं रीकैप करूँ तो इट वॉज अ गुड डे फॉर सेल्फ रियलाइजेशन दैट आई नीड टू रिलाई अ लिटिल लेस ऑन माई फ़ोन। उसके अलावा इट वॉज नॉट अ गुड डे इन टर्म्स ऑफ कि मेरा फ़ोन ख़राब हो गया था और आई हैड टू पे बिग बक्स टू गेट इट रिपेयर्ड। और डिनर जो है वो मैंने किया डिपो पे, वो भी बहुत बुरा था। एक्चुअली मैं डिनर करने तो जेडी स्लिंगर्स पे गया था फैलन में, मगर उन लोगों ने कहा कि 8 बजे हम लोग डिनर बंद कर देते हैं और मैं 8 बजे ही वहाँ पे पहुँचा था। कोशिश करूँगा वापस जाने से पहले एक मरतबा दोबारा फैलन जाऊँ, थोड़ी सी फुटेजेस कैप्चर कर सकूँ फैलन सिटी की और जेडी स्लिंगर्स पे डिनर करूँ ऑब्वियसली। प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर कीजिएगा। Till next video, this is your very own Desi homeowner signing off. Allah Hafiz.